ये यहाँ से ये किधर ना किसी को है ना हाँ इधर है इधर है भैया है ना हाँ पुराना बढ़िया ने ढीला रखा है पकड़ा था तुम डायरेक्ट रख लेगा अगर नो यार ऐसा नीचे समझे ये बस ठीक है ढीला दे दे ऐसे काम करना डेट पहले थोड़ा सा ठीक लग रहा है तो हां जरा करो हल्का फुल्का इसमें बहुत हल्का ठीक